अस्सलामुअलैकुम। सबसे पहले ये देखें ज़बरदस्त चीज़ पुल, बाहर से इतना क्रिस्पी और अंदर से इतना चीज़ी कि आप खुद भी हैरान रह जाएंगे। अगर आप भी ऐसी मज़ेदार स्नैक्स पसंद करते हैं तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलें शुरू करते हैं अपनी रेसिपी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सबसे पहले हम लेंगे चिकन। चिकन हमने आधा किलो से कम लिया है। उसमें डालेंगे थोड़े से स्पाइसेस, आधा चम्मच डालेंगे हम अदरक लहसुन पेस्ट, आधा चम्मच ही जाएगा नमक, पिसी हुई लाल मिर्च जाएगी आधा चम्मच, कुटी हुई लाल मिर्च आधी चम्मच, गरम मसाला पाउडर जाएगा उसमें आधा चम्मच और चाट मसाला पाउडर 1 चम्मच डालेंगे। इसमें हमने चिकन पाउडर भी ऐड किया है आधा चम्मच। सबको मिक्स करेंगे अच्छे से चिकन पर और थोड़ी देर के लिए मैरिनेट करेंगे और फिर हम इसको थोड़े से ऑयल में पका लेंगे। और ये पॉकेट आज हमारे जो तैयार हो रहे हैं इनको हमने समोसा शीट से तैयार किया है, इनमें ब्रेड इस्तेमाल नहीं हुई और ये सबसे ज़्यादा क्रिस्पी और बहुत ही मज़ेदार बनने वाले हैं। आप भी ज़रूर ट्राई करेंगे और इंशाल्लाह आपको भी बहुत पसंद आएंगे। ये देखें हमने चिकन थोड़ी देर के लिए पकाया है, उसमें फिर थोड़ी सी हमने 2 से 3 चम्मच दही डाली है और उसको भी अच्छे से पका लिया है। जब ये पक जाएगा तो इसमें हमने थोड़ा सा टमाटो केचप ऐड करना है, 2 से 3 चम्मच, उसको भी पका लेना है और डाल देंगे शिमला। जब मिक्सचर ठंडा हो जाए तो इसे एक बॉल में निकाल लें और इसमें डालेंगे छोटे छोटे से चीज़ क्यूब। चीज़ बच्चों को बहुत पसंद आती है तो आपका ये लंच बॉक्स आइडिया भी बहुत बेस्ट रहेगा और इंशाल्लाह आप शाम के स्नैक्स में भी बनाएंगे तो ये बहुत पसंद किए जाएंगे। अब लेते हैं समोसा शीट्स। 2 शीट्स लेंगे। एक शीट पर पहले स्लरी लगाएंगे और दूसरी शीट ऊपर रख के सील करेंगे। अब इसके बीच में फिलिंग रखें और उसको फोल्ड करते जाएं, नीट पॉकेट बना लें। ये देखें हम इस तरह से इसको बनाएंगे तो हमारे पास बहुत ही प्यारी सी ये पॉकेट तैयार हो जाएगी। अच्छे से स्लरी लगाएंगे ताकि ये बंद हो जाए। और ये देखें इसी तरह सारी पॉकेट्स हमने तैयार कर लेनी है। ये चिकन की फिलिंग इतनी मज़ेदार है कि आप अगर इसको ब्रेड में भी यूज़ करेंगे तो उसमें से भी आप बहुत अच्छे पॉकेट्स तैयार कर सकते हैं। उस पर आप अंडे और ब्रेड क्रम्ब की डिप एंड कोट करेंगे और उसको फ्राई करेंगे तो ये वही टेस्ट देंगे, लेकिन इससे क्रिस्पीनेस बढ़ जाती है समोसा शीट से। अब गरम तेल में इनको फ्राई करें जब तक ये खूबसूरत गोल्डन और क्रिस्पी ना हो जाएं, हमने इनको फ्राई कर लेना है। और जब तक ये फ्राई हो रहे हैं तो आप जल्दी से जाके चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और कमेंट बॉक्स में मुझे बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी है। और ये देखें हमारे चिकन टिक्का पिज़्ज़ा पॉकेट्स तैयार हो चुके हैं। जब आप इनको तोड़ेंगे ये ज़बरदस्त चीज़ पुल आपको और बच्चों को इतना पसंद आने वाला है कि यकीन माने। बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी है, इसको ज़रूर ट्राई करें और अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मुझे दे इजाज़त। ओके, अल्लाह हाफिज़।